हेलो गाइस, स्वागत है आरसीजी के एक और नई वीडियो में। आज हम रिव्यू करेंगे बलिनो 2024 सिग्मा मॉडल का, जो हमारे सामने खड़ा है। ग्रैंडर ग्रे कलर है और इसे हमने भी 3 महीने पहले खरीदा, मार्च 2024 में, जो हमें पड़ा 7 लाख ऑन रोड का। जिसमें आज मैं आपको इसका ओवरव्यू बताऊंगा। फर्स्ट हम स्टार्ट करते हैं इसके हेडलैम्प से। हेडलैम्प में इसके आते हैं प्रोजेक्टर लैंप्स और ये बल्ब, पार्किंग बल्ब है और हमारा इंडिकेटर बल्ब है। बस नीचे फॉग लैम्प नहीं आते। और फ्रंट की बात करें तो हमने इसमें कुछ एसेसरी नहीं लगाई हुई। वहाँ पे ऐसे नेक्सा से क्रोम है, जिसमें क्रोम ग्रिल आती है, वो सब हमने नहीं लगवाया। और हम इसके चलते हैं राइट साइड के ओवरव्यू में। तो यहाँ पे 15 इंच का आपको टायर मिलता है और हमें यहाँ पे व्हील क्या बाहर से लगाया, हमने कुछ नहीं लगाया था, हमने नेक्सा से वहाँ से। और इस साइड में हमको मिरर मिलता है बेसिक सा, एक ब्लैक कलर का। और एक क्रोम गार्निश हमने अपनी आफ्टर मार्केट लगा रखी है, क्रोम डोर हैंडल्स ये सब। पीछे वाइट टायर है, साइज़ है। एंड हम पीछे की बात करें, ऐसे तो कुछ आपको लुक मिलता है, जिसमें कि आपको ये बूट स्पेस मिलती है। बूट स्पेस आपको यहीं कहीं लिखी आ जाएगी। स्पेस काफ़ी अच्छा है एज अ फैमिली की कार यूज़ करने के लिए। और बाकी पीछे बताऊँ मैं आपको, तो यहाँ पे आपको 3 एलईडी बल्ब मिल जाते हैं। नीचे आपको पार्किंग लाइट्स मिल जाती है और यहाँ पे एक कैमरा लगा हुआ है जो आफ्टर मार्केट इंस्टॉल्ड है। बाकी पीछे का ऐसे कुछ लुक है। साइड से हम बात करें तो वही सेम लुक है। ऊपर हमें एक एंटीना मिल जाता है बेसिक सा। तो चलिए गाड़ी के अंदर चल के देखते हैं अब। तो गेट पे हमें कुछ फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे कि 4 पावर विंडो एंड 1 टच ऑटो अप डाउन विंडो, लॉक अनलॉक विंडो बटन एंड विंडोज़ लॉक बटन। और ये गेट ओपनर है हमारा बेसिक सा। अंदर बैठ के देखते हैं। अंदर आपको ऐसे कुछ स्टीयरिंग मिल जाता है बेसिक सा, वही मारुति की नेक्सा बेसिक्स, क्योंकि बेस मॉडल है ये सिग्मा। पर इसमें मीटर आपको बहुत अच्छा देखने को मिलता है। और इस साथ में हमने स्टीरियो जो आफ्टर मार्केट इंस्टॉल्ड है। और ये नीचे आपको ऑटोमेटिक एसी मिलता है। ऐसे कुछ चाबी मिलती है आपको इसमें देखने के लिए। ये फोकस नहीं कर रहा मेरा कैमरा सही से। बाकी इसको लगा के दिखा देता हूँ मैं आपको। ऐसा कोई मीटर है। और स्टार्ट कर लेते हैं गाड़ी। जैसे आप देख सकते हैं, हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। नीचे आपको मिलता है 12 वोल्ट का सॉकेट। ऑटोमेटिक एसी यूनिट है पूरी, बहुत अच्छी लगती है देखने में। ये आपके एसी के स्पीड की कंट्रोल्स और ये आपके एसी की टेम्परेचर कंट्रोल, ये आपके एसी वेंट्स। ये स्टीरियो है, सिंपल सा मान बाहर लगा रखा है। एंड्रॉइड वायरलेस, एंड्रॉइड ऑटो वाला है। और ये इसका स्टीयरिंग व्हील है जो सिर्फ टिल्ट कंट्रोल के साथ आता है, टेलीस्कोपिक इसमें नहीं है। हम यहाँ से लॉक कर देते हैं। और देखा जाए इसका मीटर तो बहुत अच्छा है, जिसमें आपको आरपी मिल जाता है, आरपी मीटर मिल जाता है और एक आपको स्पीड मीटर मिल जाता है। और इसमें आपको एक टेम्परेचर मीटर मिल जाता है, हैंड ब्रेक इंडिकेटर, सीट बेल्ट। और ये हमारे नए अपडेट के साथ आती है BS6, जैसे कि 24 मॉडल है। तो इसमें आपको ये सीट अपॉजिटिव मिलती है, जो बेसिक हमारे को मिली थी। हमने इसमें सीट कवर नहीं लगाया क्योंकि इसमें अच्छा खासा कुशनिंग मिल जाती है, अच्छी खासी सब मिल जाती है। और हम इसे हम कहेंगे अपना आर्मरेस्ट। या भैया हमने सस्ता लगा रखा है, बट ये बहुत यूज़फुल चीज़ है। हमें ज़रूरत नहीं पड़ी कि वो पूरा नेक्सा वोलर लगवाए, हमारा पूरा पैनल चेंज हो, हमें वो ज़रूरत नहीं पड़ी। बेसिक हमने गेयर नॉक करा रखा है। और अब इसके चलते हैं पीछे में। यहाँ से मैं इसको बंद कर देता हूँ। ऐसा तो कुछ इसका पीछे का ओवरव्यू है। आपको यहाँ पे एक सामान रखने की जगह मिल जाती है। नीचे 12 वोल्ट का एक और सॉकेट मिल जाता है। और बात करें स्पेस की, आगे वाली सीट मेरे हिसाब से एडजस्ट है। मेरी 6 फीट हाइट है और ये मेरे पैर नीचे स्पेस है अच्छा खासा। और ये भी है। A few moments later. भाइयों, गर्मी की वजह से मेरा फ़ोन एकदम से बंद हो गया वीडियो रिकॉर्ड करना। तो मैं आपको फिर से दिखाता हूँ कि पीछे का स्पेस कैसा है। जैसे कि आप जब देख पा रहे हैं कि आगे वाली सीट मेरे हिसाब से एडजस्टेड है। तो ये मेरा भाई खड़ा है, ये कैमरा पकड़ेगा और ये दिखाएगा कि आगे वाली सीट, पीछे वाली सीट कितनी एडजस्टेड है एक 6 फीट बंदे के लिए। तो जैसे कि मैं इसमें बैठता हूँ, आगे इनफ स्पेस है मेरे घुटनों के लिए। नीचे भी अच्छे खासे अंडर से सपोर्ट है। और बात करें जब पीछे की कुशनिंग की, पीछे बहुत अच्छी कुशनिंग है। तो देखा जाए तो बेस मॉडल के हिसाब से हमें 5 एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं, जिसमें कि 1 2 3 4 5 हमें बीच वाली सीट में भी मिलता है एक एडजस्टेबल। जैसे आप देख पा रहे हैं 3 एडजस्टेबल है। और ये सारी 3 पॉइंटर बेल्ट हमें सेफ्टी के लिए मिलती है, जो सेफ्टी नॉर्म्स हमारे लागू हो रखे हैं। और बात करें इन सीट्स की, ये भी अच्छी खासी कुशनिंग के साथ आते हैं। और इस सीट हमारी 60-40 स्प्लिट के साथ आती है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये हमारी 40 स्प्लिट और वो 60 रह गई। तो ये बेस मॉडल में हमें बहुत कुछ मिल जाता है। बाकी आप लोग कहें
कि बेस मॉडल स्पेसिफिक की क्या क्या फ़ीचर आते हैं उसके लिए वीडियो बनाओ, तो ज़रूर से मैं बनाऊँगा। बाकी आप मुझसे पूछना चाहे कुछ कमेंट में कि हमें ये गाड़ी 7 लाख की कैसे पड़ी ऑन रोड, यही पूछ सकते हैं। और थैंक यू सो मच देखने के लिए। बाकी कोई भी क्वेरी हो, कोई भी क्वेश्चन हो आपका, वो मेरे को कमेंट से पूछे, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूँगा। थैंक यू सो मच।